निमोनिया की दवाई हुई, उसी से बच्चा को हुआ है। बाकी मेरा बच्चा स्वस्थ था, कुछ बीमार नहीं था, नहीं हल्का सा फीवर आया था उसको, वो दवाई की वजह से मेरे चंचले से ऐसा हुआ है। आज मैं 20 बच्चे की हो गई, मेरा एक ही बेटा था। 24 तारीख से लेके 1 सितंबर तक बच्चे का इलाज चल रहा है। इस बीच उसकी 6-7 डायलिसिस भी हुई और 1 तारीख को शाम को बच्चे ने दम तोड़ दिया था। जी हमारा बच्चा बहुत सही था, हमको दवाई से लगा बच्चा, हमारा दवाई से बच्चा खटने पेशाब रुक गई, खाना छोड़ दिया बच्चे ने, हमारा कुछ भी पानी मीना सब छोड़ दिया, जैसे दवाई पिया उसने तो खाना भी छोड़ दिया, निस्तार मतलब टॉयलेट भी बंद हो गया तुरंत ही दवाई पिलाने। ये नटखट सी ऋषिका की आंखें, इन आंखों में झांक कर कैसे कह दूं कि तेरी शरारत को सिस्टम ने छीन लिया यार। कैसे कह दूं हितांश की मासूम मुस्कान से कि तू बस अब यादों में सिमट कर रह गया। और छोटे से शिवम के घर वालों से आखिर कैसे नजरें मिला लूं, कैसे मान लूं कि अदनान के चंचल चेहरे पर अब मौत का पहरा है। तो क्या चुप रह जाऊं? ऋषिका, हितांश, शिवम और उसैद की बोलती आंखों में देखकर भी मैं चुप रह जाऊं? पर कैसे? तो मैंने तय किया है कि मैं बोलूंगी। मैं बोलूंगी सिर्फ बिना खता के सजा पाने वाले 23 बच्चों के लिए नहीं, मैं बोलूंगी मेरी रियांशी के लिए, मैं बोलूंगी आपकी आद्या के लिए, अनमय के लिए और अब्दुल्ला के लिए, मैं बोलूंगी मेरे आज के लिए, मैं बोलूंगी आने वाले कल के लिए, मैं बोलूंगी आज देश के हर बच्चे की मां बनकर, और पूछूंगी चीख कर उस सिस्टम से जिस पर जिम्मेदारी है निगरानी की। आज मैं वो हर दरवाजा खटखटाऊंगी जो खतावार है आज के, जिन पर जिम्मेदारी है कल की। अरे मौत चुपके से आई, छिंदवाड़ा से लेकर बैतूल, सीकर और भरतपुर तक 23 जिंदगियां लील कर गई। और इस बार इस मौत का एक नहीं 2 नाम थे। मध्य प्रदेश में कोल्ड्रिफ और राजस्थान में केसेंस फार्मा का एक सिरप, जिसे सरकारी अस्पतालों से बच्चों को दिया गया। खांसी जुकाम ठीक करने की एक मामूली सी दवा, डॉक्टर की ओर से प्रिस्क्राइब की गई दवा, जिसे डॉक्टर के भरोसे वाली कलम ने लिखा, फार्मासिस्ट ने बेचा और सेहतमंद होने की उम्मीद में घर वालों ने अपने नौनिहालों को पिला दिया। लेकिन दवा में जहर है, ये कैसे पता चला? ये कौन बताता? वो दवा प्रिस्क्राइब करने वाला डॉक्टर, दवा बेचने वाला फार्मासिस्ट, या दवा बनाने वाली फार्मा कंपनी? वो क्या जाने, उन्हें क्या पता किसने दवा बनाई? वो क्या जाने कि ये दवा में कितनी मात्रा में पैरासिटामोल है और कितनी मात्रा में डाइथिलीन ग्लाइकॉल है। और तो और वो ये भी नहीं जानते कि डाइथिलीन ग्लाइकॉल कितना खतरनाक है। उनके लिए तो ये एक खांसी ठीक करने की दवा थी, जो उनके नौनिहालों को निगल कर ले गई। वो किसे कोसे? उस सिस्टम को या उस चेहरे को जिन्हें चुनकर उन्होंने सिस्टम सही तरीके से चलाने की जिम्मेदारी सौंपी थी? वो भला क्या पहचाने फार्मा कंपनी के उस मालिक को जिसकी कंपनी ने ये जहरीली दवा बनाई? वो क्या जाने? वो तो बस ये जानते हैं कि दवा की जिस बूंद से वो लाडलों का दर्द दूर करना चाहते थे, उसके कतरे कतरे में मौत का सामान था, जिसे बाजार में खुलेआम बेचा गया और सारा सिस्टम देखता रह गया। और जब तक मौत का आंकड़ा बड़ा नहीं हो गया, तब तक तो वही सिस्टम ये कहकर पर्दादारी करता रहा कि दवा में मौत का सामान नहीं है,
मना कर दिया, तो मैं उस सिस्टम को क्यों ना कोसूं जिसके पास भ्रष्टाचार के इस मर्ज का ना तो इलाज है और ना ही उसे रोकने का कोई तरीका, कोई प्लान। तो ये तो तय है कि आज हमारा सिस्टम पूरी तरीके से ध्वस्त है। वो सिस्टम आईसीयू में है और मरीजों को मरने के लिए छोड़ दिया गया। हाँ, मौत के आंकड़े जब बड़े हो जाते हैं तो ताबड़तोड़ एक्शन का सिलसिला शुरू हो जाता है। इस बार भी हुआ, यही हो रहा है। मध्य प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, पंजाब, केरल में धड़ाधड़ कोल्ड ड्रिप जो सिरप है बनाकर जो बैन किए गए हैं, जहां जहां बनाई जाती है उन सबको बैन कर दिया गया और कई सारी एफआईआर भी हो गई। एक डॉक्टर गिरफ्तार किया जा चुका है। कई दिनों बाद अब श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स के जो मालिक है रंगनाथन गोविंदन, उनको चेन्नई से मध्य प्रदेश पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। चंद और गिरफ्तारियां हो जाएंगी। मध्य प्रदेश में एसआईटी गठित हो गई, ड्रग कंट्रोलर को हटा दिया गया, 2 और डिप्टी ड्रग कंट्रोलर और जो इंस्पेक्टर हैं वो निलंबित कर दिए गए और पेरेंट्स के लिए एडवाइजरी जारी कर दी गई है। किसी ने 2 साल, किसी ने 4 साल, किसी ने 5 साल तक के बच्चों को खांसी की दवा ना देने की सलाह दी है। पर सवाल यह है कि क्या इतना काफी है? क्या कोई लिखकर दे सकता है कि अब दोबारा ऐसा नहीं होगा? क्या कोई गारंटी दे सकता है कि दोबारा कोई माँ, कोई परिवार अपने बच्चे को एक कफ सिरप के लिए नहीं खोएगी? क्योंकि ये पहली बार नहीं है जब भारत में बने कफ सिरप को लेकर सवाल उठ रहे हैं। 2022 में गाम्बिया में मेडन फार्मास्यूटिकल्स के कफ सिरप में डीईजी और ईजी यानी ग्लाइकॉल की वजह से 70 बच्चों की मौत का दावा किया गया था। बहुत बदनामी हुई थी तब भी। पर आज हम 2025 में हैं। 2023 में भी उज़्बेकिस्तान भारतीय कंपनी मेरियन बायोटेक की जो दवा थी उसको लेकर सवाल उठाए गए थे। 2023 में ही कैमरून में भारत में बने कफ सिरप पर सवाल उठे थे, उठते आए हैं। और अब श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स कांजीपुरम में बनी कोल्ड ड्रिप कफ सिरप में डाइएथिलीन ग्लाइकॉल नाम के हानिकारक तत्व की मिलावट पाई गई। ये कितना खतरनाक है वो आप इस बात से समझ लीजिए कि इसका इस्तेमाल आमतौर पर फैक्ट्रियों और मशीनों में किया जाता है। ये पेंट को गाढ़ा करने के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है। पेंट हुआ, गाड़ियों के ब्रेक फ्लूइड में, फ्रीजर के लिक्विड में और दूसरी केमिकल चीज़ों में इसको काम में लिया जाता है। और कफ सिरप में उसको थोड़ा गाढ़ा करने और मीठा बनाने के लिए यूज़ किया गया था। थोड़ा, इसकी मात्रा मामूली होती है, विदेशों में तो उतना भी अलाउड नहीं। लेकिन इसके बावजूद श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स ने कोल्ड ड्रिप कफ सिरप में इसका इस्तेमाल किया और वो भी इस हद तक कि ये कफ सिरप जहर बन गया। इस तरह राजस्थान में जो कफ सिरप मौत की वजह बन गया, उसे बनाने वाली कंपनी है केसन फार्मा। केसन फार्मा जयपुर बेस्ड कंपनी है जिसके मालिक का नाम है वीरेंद्र कुमार गुप्ता। और बड़ी बात यह है कि केसन फार्मा पर पहले से ही नियमों के उल्लंघन के आरोप हैं, लगते आए हैं। 2023 में केसन फार्मा कंपनी एक प्रोडक्ट में मेंथॉल के कम इस्तेमाल की दोषी पाई गई थी। वहीं 2025 में भी केसन फार्मा पर ड्रग सेफ्टी कानूनों के उल्लंघन का वो दोषी पाया गया था। इसके साथ साथ केसन फार्मा क्वालिटी चेक के 40 पैमानों पर खरी नहीं उतरी, ये भी पाया गया। लेकिन गंभीर आरोप के बाद भी वही केसन फार्मा राजस्थान में मौत बांटती फिरी, वो भी सरकारी अस्पतालों में। लेकिन इसके बावजूद अभी तक ना तो केसन फार्मा और ना ही मेसर्स श्रीसन फार्मास्यूटिकल कंपनी के मालिक से कोई सवाल जवाब हुआ है और ना ही कंपनी के किसी दूसरे जिम्मेदार अधिकारी से। आप ये समझने की भूल कतई मत कर लीजिएगा कि इन कंपनियों से पूछताछ करने पर मिलावट की बीमारी खत्म हो जाएगी। पर मैं तो ये पूछने में बिल्कुल भी पीछे नहीं हटूंगी कि आखिर इन कंपनियों की दवाएं क्वालिटी चेक के हर पैमाने पर खरी हैं, उसे जांचने वाली एजेंसियां क्या कर रही हैं। हमारे देश में सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन, जिसे CDSCO नाम की एक संस्था के नाम से जाना जाता है,
जो स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के तहत आता है। ये संगठन ही दवाइयों के निर्माण, बिक्री, आयात और वितरण के लिए मानक तय करता है और उन्हें मंजूरी भी देता है। और इस संस्थान को लीड करते हैं ड्रग कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया, जिनकी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी है पब्लिक हेल्थ की सेफगार्डिंग की। यह संस्थान ही तय करती है कि भारत में बिकने वाली दवाइयां और मेडिकल प्रोडक्ट्स सही हैं, सुरक्षित हैं। वो मापदंडों से जब निकलेंगे तभी वो मार्केट में आती हैं, ऐसी उम्मीद होती है। और बावजूद इसके देश में जहरीला कफ सिरप बिक रहे हैं। तो आखिर CDSCO और ड्रग कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया की कुंभकर्ण की नींद कब टूटेगी? मैं पूछना चाहती हूं ड्रग कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया से कि क्या दवाइयों में शुरुआती सर्टिफिकेट देना भर ही आपकी जिम्मेदारी है, या फिर बाजार में बिकने वाली किसी कंपनी की दवाइयां तय मानकों का उल्लंघन करें तो उसे रोकने की भी जिम्मेदारी आप निभाएंगे? ये सवाल मैं इसलिए पूछ रही हूं क्योंकि केंद्र सरकार ने 18 दिसंबर 2023 को एक स्पष्ट आदेश जारी किए थे। वो आदेश ये कहता है कि 4 साल से छोटे बच्चों को क्लोरफेनिरामाइन, मैलिएट और फिनाइलफ्राइन HCl ये जिस दवाई में होगा, युक्त होगा कफ सिरप में, वो नहीं दिए जाएंगे। आदेश में यह भी अनिवार्य किया गया था कि ऐसी दवाओं पर आप लेबल लगाएंगे और चेतावनी लिखी जाएगी, लेकिन इस आदेश की पालना नहीं हुई। ना तो दवा कंपनी ने लेबल बदले और ना ही राज्य सरकारों ने इसे लागू कराने या जागरूकता फैलाने के लिए कोई कदम उठाया हो जो ठोस तरीके से आगे बढ़ा हो, जिससे अवेयरनेस हुई हो। और अगर ये सब हुआ होता तो आज मध्य प्रदेश से लेकर राजस्थान तक ये मातम नहीं पसरा होता। कफ सिरप से मासूमों की मौत किसी त्रासदी से कम नहीं है। ये स्वास्थ्य संकट भर नहीं है। ये वारदात बताती है कि हमारा सिस्टम आईसीयू में पड़ा है। एक के बाद एक 23 बच्चों की जान चली गई तो सब अब जगने का नाटक कर रहे हैं। धड़ाधड़ ऐसे कफ सिरप बैन किए जा रहे हैं। श्रीसन फार्मास्यूटिकल की फैक्ट्री की जांच की गई तो पता चलता है कि कोल्ड्रिप सिरप में 350 से ज्यादा गंभीर उल्लंघन किए गए हैं। इसमें 39 क्रिटिकल और 325 मेजर खामियां पाई गई हैं। और आपको बता दूं, सिरप में 48.6% यानी 48% से ज्यादा, 48% से ज्यादा डाई इथिलीन ग्लाइकॉल है, DEG। होना कितना चाहिए? 0.1%। आप सोच के देखिए कि जहर किस कदर उस दवाई में मिलाया गया। तमिलनाडु सरकार की जांच कमेटी में तो यह भी पता चला कि श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स कंपनी में दवा बनाने के लिए योग्य और ट्रेड कर्मचारी तक नहीं है। फैक्ट्री बेहद गंदी थी, वहां साफ सफाई और वेंटिलेशन का भी इंतजाम नहीं था। कई मशीनें टूटी हुई थी, कईयों पे जंग लगी हुई थी और दवा बनाने में घटिया और गैर फार्मा क्वालिटी के केमिकल्स का इस्तेमाल हो रहा है। और हैरत की बात तो ये है कि ये सब एक दिन में तो हो नहीं रहा था, ये तो लंबे समय से चली आ रही वारदात हुई। कोल्ड ड्रिंक बनाने वाली चेन्नई स्थित कंपनी श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स कथित तौर पर 1990 में एक निजी फर्म के रूप में शुरू हुई थी। इंडिया मार्ट पर श्रीसन फार्मास्यूटिकल मेकर रंगनाथन गोविंद राजन खुद को कफ सिरप, प्रोटीन पाउडर, फार्मास्यूटिकल सिरप और हर्बल चाइल्ड ग्रोथ सिरप का कारोबारी बताते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कंपनी के रजिस्ट्रेशन को लेकर भी गड़बड़ियां हैं और दावा यह है कि श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स की स्थापना 1990 में हुई थी, लेकिन बाद में कथित तौर पर रजिस्टर से उसका नाम हटा दिया गया। और ऐसा कब होता है? आमतौर पर ऐसा तब होता है जब कंपनियां नियमित रूप से कंप्लायंस डॉक्यूमेंट दाखिल नहीं करती हैं। और तो और दावा तो यह भी किया जा रहा है कि प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, इंडिया मार्ट पर लिस्टेड कंपनी और प्रोडक्ट पैकेजिंग पर जो छपे हुए एड्रेस हैं, पते हैं, दोनों अलग अलग हैं, लेकिन ये भी चेन्नई के एक ही इलाके में स्थित है। जरा सोचिए कि ये दो कंपनियां इतने नियमों की धज्जियां उड़ा रही थी, लेकिन उनसे सवाल करने की जहमत अभी तक किसी ने नहीं उठाई। और हालात तो इतने गंभीर हैं कि मध्य प्रदेश में रियल लाइफ
और रेस्पी फ्रेश टीआर नाम के 2 और कफ सिरप बैन करने पड़े और इसी तरह के बैन दूसरे राज्यों में भी हो रहे हैं। पर मैं ये समझ नहीं पा रही कि हमारे सिस्टम को क्या हर बार मौत का इंतजार रहता है? क्या कोई मरेगा तभी ये सिस्टम जागेगा? क्या जब लाशों का ढेर लगेगा तभी ये सिस्टम काम करेगा? क्या जब तक मातम आम लोगों के घरों में है तब तक इस सिस्टम को कोई फर्क नहीं पड़ता? क्या जब चित्कार हमारे घरों से निकलकर किसी नेता, किसी अधिकारी या किसी बड़े कारोबारी के घर तक पहुंचेगी तब वक्त रहते एक्शन लेने की शुरुआत होगी? और अगर सिस्टम को इसी का इंतजार है तो यकीन मानिए वो दिन भी दूर नहीं। चंद सिक्कों की खनक, बैगनी, हरे, गुलाबी नोटों की चमक में अगर इस सिस्टम की आंखें चुंदिया गई है ना तो वो भी खुलेंगी। आज आम लोगों के घर में मातम है तो कल तमाशा देखते सिस्टम का घर भी जलेगा, क्योंकि बच्चे उस मरे हुए सिस्टम को चलाने वालों के भी होंगे और उन बच्चों को भी खांसी जुकाम होता होगा। डॉक्टर के पास वो जाते होंगे और डॉक्टर उनके बच्चों को भी ऐसा ही कफ सिरप या दवा प्रिस्क्राइब करता होगा। पर जैसे हमें किसी ने नहीं बताया ना कि उस दवा में जहर है, वैसे शायद उन्हें भी कोई ना बताए कि यह दवा जहरीली है। शायद उनसे भी कोई ना कह पाए कि सावधान, आगे खतरा है, क्योंकि वो कहते हैं ना, जैसा बोओगे वैसा ही काटोगे। आज पॉलिटिकल कॉरिडोर में इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए बने रहिए भारत 24।